दादी समुंदर में तैर रही होती है। तभी दादी को एक छोटी सार्क दिखती है और वह उसे जल्दी से पकड़ लेती है और अपने साथ घर ले आती है। फिर दादी अपने घर के बाहर स्विमिंग पूल में छोड़ देती है और फिर पूल में बहुत सारा खाना को डाल देती है और छोटी सार्क सारा खाना खा जाती है। अब सार्क धीरे धीरे बहुत बड़ी हो जाती है और गांव के लोग सार्क को देखने दूर दूर से आते हैं। फिर कुछ हरामी लोग सार्क को पकड़कर ट्रक में बंधी बनाकर शहर में बेचने ले जाते हैं। लेकिन तभी अचानक से गांव में बाढ़ आ जाती है और लोग डूबने लगते हैं। ये सब देखकर सार्क ट्रक से कूद जाती है और गांव के सभी लोगों को अपनी पीठ पर बैठाकर सुरक्षित बचा लेती है। लेकिन दादी यहाँ रो रही होती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।